हाँ जी क्या हाल है? बढ़िया। चेक करें हैं कि नहीं, बट आई डोंट नो। कैसे हो? और मौसम देखो, जबरदस्त तंदुरुस्त। सो हे एवरीवन, आई एम लोकेश एंड आई एम बैक विद अनदर व्लॉग। तो अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम हो गाइस तो सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशंस पे ऑल कर लेना, जिससे आप सारी अपडेट्स मिल जाएंगी आने वाली वीडियोस की। तो आ चुके अपन करण मोटो मार्ट। हम बिना एग्जॉस्ट लगवाए जाएंगे नहीं। सो ऑलराइट लेडीज एंड जेंटलमैन, गर्ल्स एंड बॉयज, तो आज साथ है रक्षक भाई। ZX10R वाला वीडियो जब अपन ने बनाया था तो उस टाइम पे साथ था। और कहानी कुछ ऐसी है, बहुत दिनों से मैं वीडियो नहीं डाल रहा हूँ, 4-5 दिन हो गए, क्योंकि यार रेस्ट चाहिए था बॉडी को, नींद पूरी नहीं हो रही थी। तो अभी चलते हैं, मतलब आ ही चुके हैं हम, पीछे हमारी बाइक खड़ी है और आज हम एग्जॉस्ट चेंज करवाने वाले हैं। और मैंने दिखाई था ऑफ रोडिंग वाली वीडियोस। अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशंस पे ऑल कर लेना, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल जाएंगी। और एग्जॉस्ट मैं दिखाता हूँ आपको मैं अभी कौन सा लेके आया हूँ। तो दिस इज़ द एग्जॉस्ट जो हम अभी एडवेंचर 390 में लगाने वाले हैं। तो अभी यार सच्ची बताना जैकेट कैसी लग रही है? बढ़िया। कैसी लग रही है तेरे को? अरे मस्त लग रही है बहुत। तो जी हाँ, ये है हमारा ड्यूक 390 का एग्जॉस्ट। इस पर थोड़े से निशान आ रखे हैं, इसको हम पेंट कर देंगे। पहले आवाज़ सुनेंगे, उससे पहले मैं आपको स्टॉक एग्जॉस्ट की आवाज़ सुना देता हूँ, कि जिससे मुझे भी फ़र्क पता लग जाएगा कि कैसी आवाज़ है। ये है इसकी स्टॉक। तो आवाज़ तो ये भी अच्छी है, जैसे जैसे बाइक चलती जा रही है ना वैसे वैसे क्या है, इसका कार्बन सेट होते जा रहा है। बट एक बार चेंज करके देखते हैं, अगर ये अच्छा लगा तो ये लगाएंगे फिर, क्योंकि इसमें डीबी क्लियर है इसके अंदर यहाँ पे, वो अपन इसको हटा देंगे अगर अच्छी लगी आवाज़ तो चलो पहले काम स्टार्ट करते हैं। करण भैया आ चुके हैं आइसक्रीम खाते हुए देख रहे हो कौन? हमारी बाइक से ज़्यादा बदतमीजी नहीं करेंगे, हम सीधा एग्जॉस्ट लगाएंगे कुछ फर्क आएगा? कोई डीबी किलर हटाने के बाद तो आ जाएगी आवाज़। अच्छा, आवाज़ में मज़ा नहीं आ रहा, साइलेंट चल रही है। अभी डीबी किलर हटा के देखते हैं कैसी आवाज़ आती है। अगर सही आई तो लगा देंगे, वरना फिर अपना स्टॉक एग्जॉस्ट है वही लगा देंगे। तो अभी अपन इसका बैरल हटा चुके हैं, अब दिखाते हैं आवाज़। आप बेटर हो गई पहले से। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि ये वाला ही एग्जॉस्ट मैं क्यों लगा रहा हूँ। तो सबसे पहली बात है भाई, जो एग्जॉस्ट अपन ले एक्रा पॉविक वगैरह तो वो काफ़ी महंगे आते हैं। तो मेरे पास जो पुरानी ड्यूक 390 थी उसका एग्जॉस्ट पड़ा हुआ था। तो अभी हमने इसके अंदर क्या क्या कार्यक्रम करा है, हमने यहाँ पे जो इसकी क्लिप थी वो काट दी है, क्योंकि उसको हम अभी सेट करेंगे आगे पीछे करके। उसके अलावा आगे का जो पाइप था इसका थोड़ा सा काट के उसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया। यहाँ पे हमने 4 कट लगा दिए हैं और इसका जो डीबी किलर था वो काट के हटा दिया है। अब देखते हैं आवाज़ कैसे आती है चलाने के बाद। तो अभी पहले इसको इंस्टॉल करते हैं। मतलब जब ये मैंने एग्जॉस्ट लगवाया था ना तो मेरा ये डर था कि मुझे पेंट करवाना पड़ेगा, लेकिन जब ऐसे आदमी हो ना साथ तो मेरा जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे देखो पूरे निशान थे, कैसे गायब कर दिए, पता नहीं क्या कर रहे हो, क्या जुगाड़ लगा रहे हो, मुझे बता तो दो आप। जो निशान थे ना पूरे साफ कर दिए करण भैया ने, थैंक यू करण भैया। ये क्या जुगाड़ लेके आए हैं? अरे ये देखो वो निशान भी उड़ गया, ये साफ हो गया पूरा निशान। यार करण भैया पहले कर लेते ये काम यार। निशान दिख रहे हैं आपको ये वाले, और यहाँ पे भी ऐसा ही था कुछ। अभी देखना थोड़ी देर बाद दिखाते हैं आपको जादू, ये भी हट जाएगा यहाँ से
पूरा गायब हो गया, यहाँ से भी, यहाँ पे भी गायब, यहाँ पे भी गायब, चमक जाएगा। ओ भाई खतरनाक, अरे क्या लेके आया हो यार ये जादू, क्या चमकाया गया है। तो ऑल थैंक्स टू करण मोटोमार्ट। करण भैया ने ऐसे उसको रगड़ रगड़ के ऐसा निचोड़ दिया ना। अच्छी बात क्या है, थोड़े दिन अपन इसको चलाएंगे और चलाने के बाद अगर ये ठीक लगेगा तो अपन इसको यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे 790 की तरह। इसीलिए मैंने टेस्टिंग पर्पज पे इस एग्जॉस्ट को यहाँ पे फिट किया है डीबी क्लियर हटा के। और एक बार मैं वापस आप लोगों को आवाज़ सुना देता हूँ। एंड ड्यूक 390 और 250 का सेम एग्जॉस्ट आता है जो आप लगा सकते हो। और 10 से 11 हज़ार रुपये का पड़ेगा सेटअप, और बाहर का जो चार्जेज है वो अलग से लगेंगे, तो आप लगवा सकते हो। तभी चलते एक छोटी सी टेस्ट रेट पे। नया एग्जॉस्ट लगाते हो अगर एक्रोपॉविक एंड ऑल, तो इट विल कॉस्ट यू समवेयर अराउंड 25 और 20। बट ये वाला अगर आप एग्जॉस्ट लगाना चाहते हो तो आपको कंपनी में जाना पड़ेगा, और ये आएगा 10 से 12 हज़ार रुपये का। क्योंकि माइलेज में इतना कुछ ज़्यादा डिफरेंस आएगा नहीं, इसे बेस सी लगेगी आपको साउंड में। देखो थोड़ा फील आना भी तो ज़रूरी है। जैसे जैसे धीरे धीरे बाइक चलेगी ना, वैसे वैसे इसका कार्बन सेट होगा और अच्छी आवाज़ आने लगेगी। सिंहासन पे थोड़ी आवाज़ आ रही होगी अब माइक के अंदर इसकी एग्जॉस्ट की। जब पहले वाला एग्जॉस्ट था उसके अंदर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती थी। तो चलो यार वीडियो को यहीं एंड करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आपको और कुछ दिखाएंगे। आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मैं वहाँ पे आपको। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप कमेंट करके जरूर जाना, और चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब करके जा सकते हो। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो फिटिंग के जो मेरे पैसे लगे थे वो लगे हैं 500 रुपीज़। पूरी बाइक के एक बैंड पाइप जो आगे काट के लगाया, और जो फिनिशिंग वगैरह करी है पूरी।